मानसून का असर कम हो गया है। बारिश कम होने से लोगों की परेशानियां बढ़ गई हैं। मौसम विभाग की भविष्यवाणी फेल हो रही है। 1 सितंबर को बारिश के बाद भीगा सितंबर होने का दावा किया गया, लेकिन 2 दिन बाद भी खिली धूप दावे की हवा निकालती दिखी। अब आसमान में एक बार फिर बादलों की आवाजाही शुरू हुई है। शनिवार को यूपी में उमस भरी गर्मी जारी रहेगी। मौसम वैज्ञानिकों ने दावा किया कि प्रदेश भर में हवाएं चलेंगी। अचानक से बनने वाली नमी की वजह से कभी भी किसी भी जिले में बारिश हो सकती है। शनिवार को लखनऊ समेत प्रदेश भर के 18 जिलों में बारिश होने का अलर्ट जारी किया गया है।